नमस्कार दोस्तों, स्वागत है ਤੁਹਾਡਾ ਸਾਡੇ ਦੂਸਰੇ ਲੈਕਚਰ ਦੇ ਵਿੱਚ। ਅੱਜ ਆਪਾਂ ਪੜਾਂਗੇ ਰੋਂਗ ਨੰਬਰ ਬਾਰੇ। ਸੀਰੀਜ਼ ਦਾ ਇੱਕ ਬਹੁਤ ਹੀ ਇੰਪੋਰਟੈਂਟ ਪਾਰਟ ਹੈ ਰੋਂਗ ਨੰਬਰ। ਜੋ ਜੇਲ੍ਹ ਪੁਲਿਸ ਦਾ ਪੇਪਰ ਹੈ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਵੀ ਇੱਕ ਕੁਐਸਚਨ ਜੋ ਹੈ ਰੋਂਗ ਨੰਬਰ ਦਾ ਆਇਆ ਸੀਗਾ। ਕਾਫੀ ਇੰਪੋਰਟੈਂਟ ਟੌਪਿਕ ਹੈ। ਇਹਨੂੰ ਪੜਨ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਮੈਂ ਜਿਹੜਾ ਪਿਛਲੀ ਤਾਂ ਜੋ ਵੀਡੀਓ ਬਣਾਈ ਸੀ ਸੀਰੀਜ਼ ਵਾਲੀ ਉਹਦੇ ਬਾਰੇ ਬਿਲਕੁਲ ਛੋਟੀ ਜਿਹੀ ਡਿਸਕਸ਼ਨ ਕਰ ਲਈ ਹੈ, ਐਂਡ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਆਪਾਂ ਇਹ ਲੈਕਚਰ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰਦੇ ਹਾਂ। ਪਿਛਲੀ ਵਾਰ ਤੁਹਾਨੂੰ ਮੈਂ ਇੱਕ ਕੁਐਸਚਨ ਪੁੱਛਿਆ ਸੀਗਾ ਜਿਹਦਾ ਆਨਸਰ ਬਹੁਤ ਸਾਰੇ ਲੋਕਾਂ ਨੇ ਦਿੱਤਾ, ਤੋ ਮੈਨੂੰ ਲੱਗਦਾ ਹੈ ਕਿ ਉਹ ਬਹੁਤ ਹੀ ਈਜ਼ੀ ਲੱਗਾ ਹੈ ਤੁਹਾਨੂੰ। ਐਂਡ ਉਹਦਾ ਜੋ ਆਨਸਰ ਹੈ ਤਕਰੀਬਨ ਸਾਰੇ ਲੋਕਾਂ ਨੇ ਠੀਕ ਦਿੱਤਾ ਸੀਗਾ। ਦੋ ਕੁਐਸਚਨ ਪੁੱਛੇ ਸੀ ਮੈਂ, ਐਂਡ ਦੋਨਾਂ ਦੇ ਆਨਸਰ ਠੀਕ ਆਏ ਸੀ। ਜੋ ਠੀਕ ਕਰਨ ਵਾਲੇ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਨਾਮ ਹੈ ਰਾਜਵਿੰਦਰ ਕੌਰ, ਸੁਖਜੀਤ ਸਿੰਘ, ਸੁਖਦੀਪ ਸਿੰਘ, ਬਲਵਿੰਦਰ ਕੌਰ, ਬਲਜਿੰਦਰ ਸਿੰਘ। ਇਹ ਪੰਜ ਲੋਕਾਂ ਨੇ ਠੀਕ ਦਿੱਤੇ। ਵੈਸੇ ਤਾਂ ਬਹੁਤ ਸਾਰੇ ਲੋਕਾਂ ਨੇ ਸਹੀ ਦਿੱਤੇ ਆ, ਤੋ ਸਾਰਿਆਂ ਦਾ ਨਾਮ ਲੈਣਾ ਪੋਸੀਬਲ ਨਹੀਂ ਹੋਏਗਾ। ਯੂਟਿਊਬ ਦੇ ਕਮੈਂਟ ਸੈਕਸ਼ਨ 'ਚ ਤੁਸੀਂ ਦੇਖ ਸਕਦੇ ਹੋ। ਅੱਜ ਦੀ ਵੀਡੀਓ ਆਪਾਂ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰਦੇ ਹਾਂ। ਅੱਜ ਆਪਾਂ ਲੱਭਾਂਗੇ ਰੋਂਗ ਨੰਬਰ। ਇੱਕ ਸੀਰੀਜ਼ ਦਿੱਤੀ ਹੋਏਗੀ, ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਪਿਛਲੀ ਵਾਰ ਦੀ ਸੀਰੀਜ਼ ਚੈੱਕ ਕਰਕੇ ਅਗਲਾ ਨੰਬਰ ਲੱਭਿਆ ਹੈ, ਉਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਇਸ ਸੀਰੀਜ਼ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਰੋਂਗ ਨੰਬਰ ਲੱਭਣਾ ਹੈ। ਪੂਰੀ ਸੰਭਾਵਨਾ ਹੈ ਕਿ ਪੰਜਾਬ ਪੁਲਿਸ ਕਾਂਸਟੇਬਲ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇੱਕ ਕੁਐਸਚਨ ਜੋ ਹੈ ਰੋਂਗ ਨੰਬਰ ਦਾ ਵੀ ਆਏਗਾ। ਤੋ ਚਲੋ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਲੈਕਚਰ ਨੂੰ। ਐਂ ਦੇਖੋ ਦੋਸਤੋ, ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੇ ਕੁਐਸਚਨ ਆਉਣਗੇ। ਤੁਹਾਨੂੰ ਇੱਕ ਸੀਰੀਜ਼ ਦਿੱਤੀ ਹੋਈ ਆ, ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਤੁਹਾਨੂੰ ਇਹ ਗੈਸ ਕਰਨਾ ਪਏਗਾ ਕਿ ਇਹ ਸੀਰੀਜ਼ ਪੂਰੀ ਇਹ ਕੰਪਲੀਟ ਹੈ, ਲੇਕਿਨ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਇੱਕ ਨੰਬਰ ਜੋ ਹੈ ਬਿਲਕੁਲ ਗਲਤ ਦਿੱਤਾ ਹੋਇਆ ਵਾ। ਉਹ ਨੰਬਰ ਕਿਹੜਾ ਹੈ ਉਹ ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਉਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਹੀ ਦਿਮਾਗ ਲਗਾ ਕੇ ਲੱਭਣਾ ਪਏਗਾ ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਆਪਾਂ ਸੀਰੀਜ਼ 'ਚ ਲੱਭਿਆ ਸੀ। ਜੋ ਮੈਨੂੰ ਦੇਖ ਰਿਹਾ ਉਹਦੇ ਮੁਤਾਬਿਕ ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਇਹਨਾਂ ਨੇ 2 ਨਾਲ ਮਲਟੀਪਲਾਈ ਕੀਤਾ ਹੈ, 1 ਦੂਣੀ 2 ਨਹੀਂ ਹੁੰਦੀ ਹੈ 2 ਹੋ ਗਿਆ, ਫਿਰ 2 ਨੂੰ 3 ਨਾਲ ਮਲਟੀਪਲਾਈ ਕੀਤਾ ਹੈ 2 3 6 ਹੁੰਦੇ ਆ, ਫਿਰ 6 ਨੂੰ 4 ਨਾਲ ਮਲਟੀਪਲਾਈ ਕੀਤਾ ਹੈ 6 ਚੌਕਾ 24 ਹੁੰਦੇ ਆ, ਬਿਲਕੁਲ ਠੀਕ ਹੈ, ਫਿਰ 24 ਨੂੰ 5 ਨਾਲ ਮਲਟੀਪਲਾਈ ਕੀਤਾ ਹੈ 24 5 120 ਹੁੰਦੇ ਆ। ਦੇਖੋ ਦੋਸਤੋ, 2 3 4 5 ਤੋਂ ਪੱਕੀ ਗੱਲ ਹੈ ਕਿ ਅਗਲੀ ਵਾਰ ਆਪਾਂ 6 ਨਾਲ ਮਲਟੀਪਲਾਈ ਕਰਾਂਗੇ, ਲੇਕਿਨ 120 ਨੂੰ 6 ਨਾਲ ਮਲਟੀਪਲਾਈ ਕਰਕੇ ਜੋ ਹੈ 620 ਨਹੀਂ ਆਉਂਦਾ, 720 ਆਉਂਦਾ। ਅਗਰ ਤੁਸੀਂ 120 ਨੂੰ 6 ਨਾਲ ਮਲਟੀਪਲਾਈ ਕਰੋ ਤਾਂ 720 ਆਉਂਦਾ ਹੈ। ਇਹਦਾ ਮਤਲਬ ਜੋ ਆਹ ਨੰਬਰ ਹੈ 620 ਇਹ ਬਿਲਕੁਲ ਗਲਤ ਹੈ ਸੀਰੀਜ਼ ਦੇ ਵਿੱਚ। ਐਂਡ ਦੇਖੋ ਬੀ ਆਪਸ਼ਨ ਹੈ ਇਹਦਾ, ਬੀ ਆਪਸ਼ਨ ਆਪਣਾ ਜੋ ਹੈ ਉਹ ਕਰੈਕਟ ਆਨਸਰ ਹੈ। ਅੱਛਾ, ਨੈਕਸਟ ਚੱਲਦੇ ਹਾਂ। ਨੈਕਸਟ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੀ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕੁਛ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦਾ ਦਿੱਤਾ ਹੈ, 4 10 12 40। ਹੁਣ ਕਈ ਬੱਚੇ ਕਹਿੰਦੇ ਕਿ ਸਰ ਇਹ ਡਬਲ ਕਰਕੇ 2 ਪਲੱਸ ਕੀਤੇ ਆ, ਜਿੱਦਾਂ 4 2 8 ਤੇ 2 10, 10 2 20 ਤੇ 2 22, ਅਤੇ 22 2 44 ਤੇ 2 46, ਹੈ ਨਾ, 46 ਆਨਸਰ ਹੋਣਾ ਚਾਹੀਦਾ, 40 ਰੋਂਗ ਨੰਬਰ ਹੈ। ਉਸ ਤੋਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਅੱਗੇ ਵੀ ਸੀਰੀਜ਼ ਦੇਖਣੀ ਪਏਗੀ, ਇੱਥੋਂ ਤੱਕ ਹੀ ਕਾਫੀ ਨਹੀਂ ਹੈਗਾ। ਜਿੱਦਾਂ ਮੰਨ ਲਓ ਇੱਥੇ 46 ਹੋਵੇ ਤਾਂ ਫਿਰ 46 2 92 ਤੇ 2 94 ਹੁੰਦੇ, ਉੱਥੇ 84 ਲਿਖਿਆ ਵਾ। ਮਤਲਬ ਇਹ ਹੈ ਕਿ ਇਹ ਵਾਲਾ ਸਹੀ ਤਰੀਕਾ ਨਹੀਂ ਹੈ, ਮਲਟੀਪਲਾਈ ਅਤੇ ਪਲੱਸ ਕਰਨਾ ਸਹੀ ਤਰੀਕਾ ਨਹੀਂ ਹੈ, ਕੋਈ ਹੋਰ ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਤਰੀਕਾ ਸੋਚਣਾ ਪਏਗਾ। ਅੱਛਾ, ਆਪਾਂ ਡਿਫਰੈਂਸ ਵੇਖ ਲਈਏ ਪਹਿਲਾਂ। ਦੇਖੋ ਇੱਥੇ ਇਹਨਾਂ ਨੇ 6 ਪਲੱਸ ਕੀਤੇ ਆ, 4 ਤੇ 6 10 ਹੁੰਦੇ ਆ, ਫਿਰ 12 ਪਲੱਸ ਕੀਤੇ ਆ, ਹੈ ਨਾ, ਦੇਖ ਰਿਹਾ ਤੁਹਾਨੂੰ 10 ਤੇ 12 22 ਹੁੰਦੇ ਆ, ਫਿਰ 18 ਪਲੱਸ ਕੀਤੇ ਆ, 22 ਤੇ 18 ਜਿਹੜੇ ਆ ਉਹ 40 ਹੁੰਦੇ ਆ। ਹੁਣ ਦੇਖੋ ਦੋਸਤੋ, 6 ਦਾ ਭਾੜਾ ਬਣ ਗਿਆ, 1 6 6 2 6 12 3 6 18, ਤਾਂ ਅਗਲੀ ਵਾਰ ਪੱਕੀ ਗੱਲ ਹੈ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ 24 ਪਲੱਸ ਕਰਨੇ ਹੀ, ਪਰ 40 24 ਪਲੱਸ ਕਰੀਏ ਤਾਂ ਆਉਂਦਾ ਹੈ 64 84 ਨਹੀਂ ਆਉਂਦਾ। ਇਹਦਾ ਮਤਲਬ ਇਹ ਹੋਇਆ ਕਿ ਜੋ 84 ਹੈ ਉਹ ਤੁਹਾਡਾ ਰੋਂਗ ਨੰਬਰ ਹੈ, ਜਿਹੜਾ ਆਪਾਂ ਲੱਭ ਰਹੇ ਸੀ ਨੰਬਰ ਉਹ ਲੱਭ ਗਿਆ 64, ਹੈ ਨਾ। ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਦੇਖੋ 64 'ਚ 30 ਪਲੱਸ ਕਰਾਂਗੇ 94 ਆ ਜਾਏਗਾ, 94 'ਚ 36 ਪਲੱਸ ਕਰਾਂਗੇ 130 ਆ ਜਾਏਗਾ। ਅੱਗੋਂ ਪੂਰੀ ਸੀਰੀਜ਼ ਪਰਫੈਕਟ ਬਣਦੀ ਹੈ, ਜੋ ਇਸ ਗੱਲ ਦਾ ਪਰੂਫ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਕਿ ਹਾਂ ਬਈ ਤੁਹਾਡਾ ਨੰਬਰ ਜੋ ਹੈ ਜਿਹੜਾ ਤੁਸੀਂ ਲੱਭਿਆ ਬਿਲਕੁਲ ਠੀਕ ਹੈ। ਅੱਛਾ, ਅੱਗੇ ਚੱਲਦੇ ਹਾਂ। ਅੱਗੇ ਅਗਲੇ ਕੁਐਸਚਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੀ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਇੱਦਾਂ ਦਾ ਕੁਛ ਦਿੱਤਾ ਹੋਇਆ ਵਾ, ਆਪਾਂ ਫਿਰ ਡਿਫਰੈਂਸ ਲੱਭ ਲੈਂਦੇ ਹਾਂ ਕਿੰਨਾ ਹੈ। ਪਹਿਲੀ ਵਾਰ ਇਹਨਾਂ ਨੇ 15 ਪਲੱਸ ਕੀਤੇ ਆ, 4 ਤੇ 15 19, ਫਿਰ 30 ਪਲੱਸ ਕੀਤੇ ਆ, 19 ਤੇ ਜੋ 30 ਹੁੰਦੇ ਉਹ 49 ਹੁੰਦੇ ਆ, ਠੀਕ ਹੈ, 15 30। ਅਗਲੀ ਵਾਰ ਫਿਰ 45 ਪਲੱਸ ਕਰਨੇ ਚਾਹੀਦੇ ਆ, ਸਮਝਦੇ ਹੋ ਤੁਸੀਂ। ਦੇਖੋ ਨਾ, 15 ਕੰਮ 15, 15 2 30, ਅਤੇ 15 30 45 ਹੁੰਦੇ ਹੁਣ। ਤੋ ਅਗਰ ਆਪਾਂ 49 ਦੇ ਵਿੱਚ 45 ਜਮ੍ਹਾਂ ਕਰੀਏ ਤਾਂ ਆਪਣਾ ਆਨਸਰ ਜੋ ਬਣਦਾ ਉਹ 94 ਯਾਨੀ ਕਿ 94 ਬਣਦਾ, ਲੇਕਿਨ ਇੱਥੇ ਦਿੱਤਾ ਹੋਇਆ ਵਾ 93। ਇਹਦਾ ਮਤਲਬ ਕਿ ਜੋ ਆ 93 ਆ ਇਹ ਆਪਣਾ ਰੋਂਗ ਨੰਬਰ ਹੈ, ਕਿਉਂਕਿ 94 ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਸੀਰੀਜ਼ ਫਿਰ ਪਰਫੈਕਟ ਹੋ ਜਾਂਦੀ ਹੈ। ਦੇਖੋ 94 'ਚ ਅਗਰ ਆਪਾਂ 60 ਪਲੱਸ ਕਰੀਏ 153 ਆ ਜਾਂਦੇ ਆ, 153 'ਚ 75 ਪਲੱਸ ਕਰੀਏ 229 ਆ ਜਾਂਦੇ ਆ, ਐਂਡ 229 ਦੇ ਵਿੱਚ 90 ਪਲੱਸ ਕਰੀਏ ਤਾਂ 319 ਆ ਜਾਂਦੀ। ਆਹ ਸੀਰੀਜ਼ ਬਣ ਰਹੀ ਆ 15 30 45 60 75 90, ਇਹ ਸਾਰੀ ਸੀਰੀਜ਼ ਆ ਜਾਂਦੀ ਆ। ਅੱਛਾ, ਅੱਗੇ ਚੱਲਦੇ ਹਾਂ। ਅੱਗੇ ਵੀ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੇ ਕੁਝ ਦਿੱਤਾ ਹੋਇਆ ਵਾ। ਸੀਰੀਜ਼ ਨੂੰ ਵੇਖ ਕੇ ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਇੱਕ ਚੀਜ਼ ਸਮਝ ਆ ਰਿਹਾ, ਇੱਕ ਨੰਬਰ ਵਿੱਚ 431 ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਔਡ ਨੰਬਰ ਹੈ, ਬਾਕੀ ਸਾਰੇ ਈਵਨ ਨੰਬਰ ਹੈ, ਬਾਕੀ ਸਾਰੇ ਦੋ ਦੇ ਪਾੜੇ ਜਾਂਦੇ ਆ, ਜਿਹੜਾ 431 ਹੈ ਦੋ ਦੇ ਪਾੜੇ 'ਚ ਨਹੀਂ ਜਾਂਦਾ। ਹੋ ਸਕਦਾ ਇਹੀ ਆਪਣਾ ਰੋਂਗ ਨੰਬਰ ਨਿਕਲ ਆਵੇ, ਇਹ ਵੀ ਪੋਸੀਬਿਲਟੀ ਹੈ, ਲੇਕਿਨ ਇਕੱਲੇ ਇਹਦੇ ਬੇਸ 'ਤੇ ਆਪਾਂ ਆਨਸਰ ਨਹੀਂ ਲਾ ਸਕਦੇ, ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਐਕਚੁਅਲੀ ਚੈੱਕ ਕਰਨਾ ਪਏਗਾ ਕਿ ਅੰਦਰ ਕੀ ਦਿੱਤਾ ਹੈ। ਦੇਖੋ, 3 ਨੂੰ 4 ਨਾਲ ਗੁਣਾ ਕਰੀਏ ਤਾਂ 12 ਹੁੰਦੇ ਆ, 12 ਨੂੰ 3 ਨਾਲ ਗੁਣਾ ਕਰੀਏ ਤਾਂ 36 ਹੁੰਦੇ ਆ, ਹੈ ਨਾ, 36 ਨੂੰ 4 ਨਾਲ ਗੁਣਾ ਕਰੀਏ ਤਾਂ 144 ਹੁੰਦੇ ਆ, 144 ਨੂੰ ਜੇ 3 ਨਾਲ ਗੁਣਾ ਕਰੀਏ ਮੇਰੇ ਖਿਆਲ 431 ਆਨਸਰ ਤਾਂ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦਾ। ਲਓ ਜੀ, 432 ਆ ਰਿਹਾ, ਮਤਲਬ ਆ 431 ਜਿਹੜਾ ਵਾ ਇਹ ਫਿਰ ਤੁਹਾਡਾ ਰੋਂਗ ਨੰਬਰ ਹੈ, ਡੀ ਆਨਸਰ ਹੈ ਇਸ ਕੁਐਸਚਨ ਦਾ। ਚਲੋ ਅਗਲਾ ਨੰਬਰ ਵੀ ਦੇਖ ਲਈਏ। ਹੁਣ ਆਹ ਨੰਬਰ ਜੋ ਆਹ ਸੀਰੀਜ਼ ਹੈ ਇਹ ਮੈਂ ਇੱਕ ਪੇਪਰ 'ਚ ਦੇਖੀ ਹੋਈ ਹੈ, ਮੈਨੂੰ ਯਾਦ ਨਹੀਂ ਉਹ ਕਿਹੜਾ ਪੇਪਰ ਹੈ, ਲੇਕਿਨ ਇੱਕ ਪੇਪਰ 'ਚ ਸੀਰੀਜ਼ ਆਈ ਸੀ, ਐਂਡ ਮੋਸਟ ਆਫ ਦਾ ਬੱਚੇ ਕਨਫਿਊਜ਼ ਸੀਗੇ, ਉਹ ਕੀ ਕਰ ਰਹੇ ਸੀ, 2 ਪਲੱਸ ਕਰ ਰਹੇ, 3 ਤੇ 2 5, 5 ਤੇ 2 7, ਹੈ ਨਾ, ਫਿਰ ਕਹਿ ਰਹੇ 5 ਪਲੱਸ ਕੀਤਾ। ਦੇਖੋ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕਰਕੇ ਦਿਖਾ ਦਿੰਦਾ, ਬੱਚੇ ਦੇ ਮੁਤਾਬਿਕ ਇੱਥੇ 2 ਪਲੱਸ ਕੀਤੇ ਆ,
फिर दो प्लस किए आ फिर पाँच प्लस किए आ ठीक है फिर पाँच प्लस किए आ फिर दो प्लस किए आ हूँ अगली बार फिर दो प्लस करांगे ना दो प्लस करांगे तो आंसर आना चाहिए इक्की क्योंकि देखो ना दोस्तों पहली बार दो फिर पाँच प्लस किए फिर पाँच प्लस किए फिर दो प्लस करांगे तो फिर दो प्लस करांगे इदा होना सी ठीक है तो उस हिसाब से आंसर इक्की आना चाहिए यदा मतलब तेई तुहाडा रोंग नंबर है कई बच्चे दावा करते सर ये बिल्कुल ठीक है कि ए जिहड़ा आंसर है तेई बिल्कुल ठीक है कई बच्चे मेरे को आए कह रहे नहीं सर ये आंसर नहीं आंसर हैगा जी बारह मैं क्या बारह किदा कह रहे कि सर बारह कला ईवन नंबर है ठीक है बाकी सारे जिहड़े ऑड नंबर है तो इस हिसाब से बारह होना चाहिए देखो दोस्तों ये ये लॉजिक नहीं है कई बच्चे मैं होर दावा करते कहते सर देखो जो बाकी सारे नंबर है तीन पाँच सत्त है ना तो सतारह उन्नी तेई ये सारे प्राइम नंबर है प्राइम नंबर दोस्तों होंगे जोड़े सिर्फ अपने ही पहाड़े जाते हैं होर कि भी पहाड़े नहीं जाते गल तो भावें तो ठीक है बाकी सारे प्राइम नंबर है उस हिसाब से बारह ही आंसर आना चाहिए पर जे तुम्हें पता हो तीन पाँच सत्त तो इलावा ग्यारह तो तेरह दो होर प्राइम नंबर होंगे तो अगर इन्होंने तेरह में दिता हों बारह तो फिर नाल तेरह दिता हों फिर बारह बिल्कुल सही आंसर से हाल की घड़ी के सही आंसर इनू ही मनिया जाएगा 23 क्योंकि सीरीज़ मुताबिक पहली बार दो प्लस हो रहे फिर दो फिर पाँच फिर पाँच फिर दो तो फिर दो होने चाहिए सी 19 दो 21 आंसर आना चाहिए सीगा लेकिन इन्होंने 23 लाया तो बेसिकली 23 जो है वो तुहाडा रोंग नंबर मनिया जाएगा अच्छा अगे चलते हैं एहो जी सीरीज़ भी इंपॉर्टेंट है ध्यान देख लो इन्हों इस सीरीज़ के बहुत जल्दी समझ नहीं आएगा क्योंकि पहली बार एक घटाया फिर छे प्लस किए फिर एक प्लस किया फिर कोई भी प्रॉपर सीकुएंस नहीं बन रहा दोस्तों ये डबल सीरीज़ है जी मैं तुम्हें पिछली क्लास के दिखाई सगियाँ डबल सीरीज़ ने डबल सीरीज़ का मतलब है देखो तीन दे प्लस किए अठ आ गया अठ च पाँच प्लस किए तेरह आ गया तेरह च पाँच प्लस किए अठारह आ गया अठारह च पाँच प्लस किए तेई आ गया देखो एक सीरीज़ तो बिल्कुल परफेक्ट बन गई ना हुण उपर जिहड़ी सीरीज़ दित्ती आ उहदे विच साफ ही पता लग रहा है कि जे नौ की जगह बारह हुंदा है ना फिर दो दे दस बारह बारह दस बई बई दस बत्ती बत्ती दस बताली पूरा परफेक्ट आ जाणा ही लेकिन इन्होंने नौ दे के पूरी सीरीज़ खराब करती है बेसिकली जिहड़ी दूसरी सीरीज़ आपां नूं ईवन नंबर वाली सीरीज़ देख ली उहदे विच दस दस का फर्क पैना सीगा एंड नौ की जगह तो बारह आना सी क्योंकि दो ते दस बारह फिर अगे बारह दस बई बई दस बत्ती बत्ती दस बताली तो बेसिकली जो नौ है वो तुहाडा फाइनली रोंग नंबर आपां नूं लभ गया है एक डबल सीरीज़ सी अच्छा नैक्सट भी देख लें नैक्सट के इन्होंने की किया वा ठीक है अच्छा नैक्सट के इन्होंने किया वा कि पहली बारी जो मैंने देख रहा है वो डबल करके एक प्लस किए आ मतलब एक दूनी दूनी दो एक तीन फिर डबल करके दो प्लस किए आ है ना तीन दूनी छे छे दूनी अठ फिर डबल करके तीन प्लस किए अठ दूनी सोलह सोलह तीन उन्नी फिर डबल करके किन्ने प्लस करने ही चार उन्नी दूनी अठत्ती अठत्ती से चार बताली बिल्कुल सही है फिर डबल करके पाँच प्लस करने ही बताली दूनी चौरासी चौरासी पाँच नानवे इतने गलत है अठासी नहीं आना नानवे आना है तो यह मतलब तुम्हारा जो रोंग नंबर है वो अठासी है कई बच्चे नानवे आंसर लभ लग पाते देखो दोस्तों नानवे तो वो चीज़ जी आनी है उन्होंने कहा रोंग नंबर लभो गलत नंबर लभो तो गलत नंबर जोड़ा वो यही है जोड़ा अपन लभ गया है अच्छा अगे देखो अगे की किया अगे थोड़ा जहा ईजी जहा मैं लगन दिया क्योंकि देखो इतने डबल किए हैं दो दूनी चार फिर चार का डबल करता चार दूनी अठ अठ का डबल करता अठ दूनी सोलह जो सोलह का डबल वो कर देंगे तो बत्ती आ जाता तो सीरीज़ बिल्कुल परफेक्ट बन जानी क्योंकि बत्ती दूना चौंठ चौंठ दूना एक सौ अठाई दूना दो सौ छपंजा तो आड़ा अड़ताली इन्होंने देता ना ये है जी रोंग नंबर एंड अपना जो बत्ती है वो सही आंसर आना सी अच्छा नैक्सट नंबर देखो किहड़ा है नैक्सट नंबर है आंवला चार पाँच सत्त दस चौदह अठारह ये देखो दोस्तों बहुत सौखा है पहली बार एक प्लस किया है फिर दो प्लस किया है फिर तीन प्लस किया है फिर चार प्लस किया है तो अगली बार पाँच प्लस करना ही तो इतने अठारह नहीं आना उन्नी आना सी आपां नूं इस चीज़ का कोई मतलब नहीं आना की सी वैसे गल करने एक आपां नूं इस चीज़ का मतलब है कि रोंग नंबर किहड़ा है उत्थे उन्नी ना लभण लग पियो उत्थे अठारह लभ्यो कि अठारह रोंग नंबर है तो ऑप्शन च अठारह किथे उत्थे टिक करना है तुसीं ठीक है एक प्लस किया दो प्लस किया तीन प्लस किया चार प्लस किया अगली बार फिर पाँच प्लस करने सी ये भी होगी अच्छा नैक्सट चलते हैं नैक्सट के इन्हें दिता दो दस अठारह है ना ये दिता है चलो इन्हू भी फाइंड करने की कोशिश करते चलो मैं ये क्वेश्चन तुम्हें दिना वा ठीक है ये वाला क्वेश्चन हालांकि क्लास खत्म नहीं हुई लेकिन यह मैंने थोड़ा इंपॉर्टेंट लग रहा तो मैं ये क्वेश्चन तुम्हें दिना ईजी क्वेश्चन है आम श्योर तुम कर सकते हो इस मैंने कोई डाउट नहीं है ठीक है बट तुम ट्राई करो ठीक है चलो अगला क्वेश्चन तुम्हें मैं कर दिना हूँ ये इन्होंने की किया वा ये जरा देखो इतने तीन प्लस किया दो तीन छे अगे दो मल्टीप्लाई करता है छे दूनी बारह अगे छे ना मल्टीप्लाई करता है यह तो कोई सीकुएंस नहीं बन रहा देखो तीन दो छे का तो कोई सीकुएंस ही नहीं होता मतलब ये तरीका सही नहीं है आपां होर को सोचना पएगा होर कुछ भी देखो सामने देख रहे हैं यह जो दो छे है ना इनू गुना करके बन गया बारह ठीक है
आज छे तो बारह है ना, छे तो बारह गुणा किया बन गया बहत्तर। यद मतलब कि छे दूनी बारह बिल्कुल सही है, बारह छिका बहत्तर बिल्कुल सही है, पर बहत्तर बारह ना गुणा करिए अगर तो मेरे हिसाब से जो आंसर आता है वह 864 होंगे। इतने दिता इन्होंने 865, मतलब इतने 864 जोड़ा वा वो सही आंसर आना सी। आ वाला जो क्वेश्चन है यदा स्क्रीनशॉट ले लो, ये सॉल्व करके मैंने कमेंट सैक्शन से दसना है कि कौन सा रॉन्ग नंबर है, आप चेक कर रहे हैं। तुम भी थोड़ा जहा करोगे तो भी प्रैक्टिस होगी। अच्छा नैक्सट चलते हैं, नैक्सट के दिता इन्होंने, देखो ये इन्होंने 25 प्लस किए हैं, 66 से 25 91 होंगे, अगली बार 29 प्लस किए हैं, 91 से 29 120 होंगे, उस तो अगली बार इन्होंने प्लस करते जी 33 बिल्कुल ठीक है, 33 प्लस करिए 153 आएंगे। हूँ तुम्हें पता लग जाएगा चार चार का फर्क है, 25 चार 39 29 चार 33। उस तो बाद 153 के प्लस करा आप 37 प्लस करा, तो ओबियसली 153 37 प्लस करिए बिल्कुल ठीक है आया जो आंसर, ठीक है 190 आता है, पर 190 जो आप 41 प्लस करिए उदो 233 नहीं आता, देख लो भावें 190 के 41 प्लस करिए ना तो यह आईता 231 233 नहीं आता, तो 233 जोड़ा है ये तो रोंग नंबर है, क्योंकि 231 अगली बार 45 प्लस करके वे लो 276 ही आना बिल्कुल ठीक है, तो अपने सीरीज से अपना रोंग नंबर भी लग गया। अच्छा यह भी एक बहुत इंपॉर्टेंट सीरीज़ है, यदा मैं तुम्हें सिर्फ हिंट दे देना, बहुत ईजी जी सीरीज़ है, इन स्केयर सीरीज़ बोलते रहे, ये भी तुम सॉल्व करके मैंने कमेंट सैक्शन देख के दसना है, दो क्वेश्चन तुम रोज़ की ट्राई करो, ठीक है। देखो ये 9 घटाए हैं, अच्छा चलो आप इधरों शुरू कर लेने, तुम्हें लिखा पैना फिर 225 के इन्होंने 64 जमा किए हैं, 64 जो कि 8 का स्केयर, मैं सिर्फ हिंट दे रहा है 8 का स्केयर होंगे, अगली बारी 49 प्लस किए हैं जो कि 7 का स्केयर होंगे, हूँ अगे वेखो तुम 6 का स्केयर 5 का स्केयर कितना प्लस करना है, कमेंट सैक्शन लिख के दसो मैंने कि बस ये दो ही क्वेश्चन तुम सॉल्व करोगे। अच्छा नैक्सट तो बहुत ही ईजी है, येखने तुम्हें व्डा लग रहा होगा लेकिन क्वेश्चन बहुत ही ईजी है, 8424 का इन्होंने 4212 बनाता है, जितने मैंने पता 84 12 होंगे तो 84 जो है 42 होंगे तो 24 12, मतलब ये पक्की गल है दो ना डिवाइड किया, चलो ये सीरीज फिर बहुत सौखी होगी, इतने दो ना डिवाइड किया आ गया, फिर दो ना डिवाइड किया बिल्कुल ठीक है 2106 आ गया, 2106 जो दो ना डिवाइड करके वेखो मेरे हिसाब से आंसर आना चाहिए है जी 1053, लेकिन इतने इन्होंने देता है 1051, तो बस ठीक है लभ गया अपन रोंग नंबर, 1051 जो है वो रोंग नंबर है, वह बदले 1053 आना ही, एंड 1053 दो ना डिवाइड करके वेख लो अगो पूरा सीकुंस ही बनेगा, 1053 दो ना डिवाइड करोगे आएगा, फिर दो ना डिवाइड करोगे आएगा, एंड सो ऑन अगो पूरा सही बनेगा एक ही गलती दे। अच्छा दोस्तों लास्ट सीरीज़ भी आप कर ही लीए, ये नाल दी सीरीज़ कल भी मैं तुम्हें पाई सी, अज मैं ही सॉल्व कर देना क्यूबिक सीरीज़ है, कोई बहुत ही औखी सीरीज़ नहीं है ये, आ जिहड़ा दोस्तों 2 दा क्यूब जे 2 दूनी 4 4 दूनी 8, 3 दा क्यूब है 3 3 9 9 3 27, 4 दा क्यूब है 4 4 16 16 24 5 5 25 5 125, मतलब 2 दा क्यूब 3 दा क्यूब 4 दा क्यूब 5 दा क्यूब, ये तो बिल्कुल सही जे, 6 दा क्यूब जिहड़ा ना वो होंदा जे 216 218 नहीं जे होंदा 216 होंदा है, तो वो देख लो तुम इतने 218 दिता, हाँ दिता, आ देखो डी आंसर जिहड़ा अपना आ गया जी। बस इस तो बाद मैं उम्मीद है कि तुम्हें एक आइडिया जरूर मिल गया है कि रोंग नंबर किस तरह के आएंगे या किस तरह तुम सॉल्व करने हैं, दोनों क्वेश्चन जो मैं तुम्हें दिते उन्होंने स्क्रीनशॉट लैके वीडियो पिछले जाके स्क्रीनशॉट लैके उन्होंने प्रॉपर कॉपी से सॉल्व करके, ठीक है, तो कमेंट सैक्शन से मैंने लिख के दसो। एक चीज़ मैं होर डिस्कस करनी चाहुंदा कि अज तो मैं ये सोचा है कि जो 28 अगस्त अपनी 29 अगस्त है ये तो मैं दो वीडियोज़ पोस्ट करे करूँगा, एक सवेरे 10 बजे एक रात 8 बजे, क्योंकि अपने को कला रीजनिंग ही नहीं है सॉल्व कर ली, अपने को मैथ्स भी है इंग्लिश भी है कुछ थोड़ा बहुत पार्ट जीके कंप्यूटर का भी करना पड़ेगा ताकि आप क्वालीफाई तो थोड़ा उपर जा सकी एटलीस्ट अपनी सिलेक्शन हो जाए इन्ना का, ठीक है कोशिश करते हैं, कोशिश करने कोई अर्ज नहीं, मैं फिर भी यकीन है अगर तुहाडा कोई टॉपिक है जिससे तुम्हें बहुत औखा लगता है तो मैं कमेंट सैक्शन से लेकर दस दो माड़ा जाए कि आह टॉपिक थोड़ा औखा लगता है, मैं ट्राई करूँगा तुहानू ईजी वे नाल समझाउण दी, ठीक है, एंड इस तो अलावा जी आप टॉपिक करने हैं वो तो आप करने ही करने वो तो आप करांगे। एक होर बहुत इंपॉर्टेंट सूचना कि जेल पुलिस के कुछ पेपर मेरे हाथ लगे ने, तो जेल पुलिस के बच्चे पेपर देकर आए हैं क्योंकि ऑफलाइन पेपर सेगा तो वो PDFs मेरे को आए हैं, कुछ वीडियोज़ में आप भी सॉल्व करांगे, हो सकता है पंजाब पुलिस के पेपर भी उसी फॉर्मेट पाउन ताकि आपको होर ज़्यादा आसानी हो जाए। इस अलावा अपनी कोई डिमांड है तो जरा कमेंट सैक्शन लिख दो, दोनों क्वेश्चन जो तुम दिए वह कमेंट सैक्शन लिख दो, इंतजार रहेगा तेरे कमेंट्स का, आज मैं जाके पिछले कमेंट से रिप्लाई भी करने वाला वहाँ कि कड़े सही है कड़े गलत है, तकरीबन कल देख लिया सी मैं सारे सही सके, ठीक है फिर भी जो किसी का गलत है तो मैं जाके देख लूँगा। इस तो अलावा इस वीडियो में लाइक करो शेयर करो, ठीक है अपने फ्रेंड्स के नाल सबसक्राइब करो चैनल में, एंड दूजे भी दसो ये बारे ताकि उन्होंने भी फायदा हो सके, ठीक है जी ऑल द बेस्ट तुम सारे, बाय बाय।